आजकल के एनवायरनमेंट में आप जहां हल्का सा खांस दो तो लोग आपको शक की नजर से देखना शुरू कर देते हैं कि कहीं आपको कोविड तो नहीं। बट आई एम फ्री फ्रॉम ऑल दिस बिकॉज आई यूज काडू रेस्प्रो कफ सिरप। This magic tonic has Anand Mool, एक ऐसा हर्ब which strengthens your respiratory system and gives relief from asthma। आपने तुलसी, the queen of all herbs, और दालचीनी का नाम तो सुना ही होगा अपने पेरेंट्स से। That too goes in it। See, मैं तो छोटी मोटी खांसी होती है मैं तब भी ले लेता हूँ। And the results are so fast। I'm strongly recommending this to all of you। Go, try करो और फिर मैजिक देखो। काडू रेस्प्रो कफ सिरप।